पैरासीटामोल, फिनाइलेफ्राइन हाइड्रोक्लोरिड्स, सरफेनेरामाइन मेलनीसिरस। ओल्ड्रिफ्ट। जानलेवा कोल्ड्रिफ्ट कफ सिरप से कम से 22 बच्चों की मौत के बाद श्रीसन फार्मास्यूटिकल्स कंपनी पर बड़ी कार्रवाई हुई है। तमिलनाडु के स्वास्थ्य मंत्री मां सुब्रमण्यम ने गुरुवार कहा कि कोल्ड्रिफ्ट कफ सिरप बनाने वाली कंपनी श्रीसन फार्मास्यूटिकल्स का लाइसेंस स्थायी रूप से रद्द कर दिया जाएगा। इससे पहले कंपनी के मालिक जी रंगनाथन पुलिस ने हिरासत में ले लिया है।